the bubble was allowed to go. And then when last September, when Lehman Brothers fell, money was withdrawn, stock market fell. So you created the bubble, but then certain things were allowed. I'll tell you what happened, and we cautioned the country at that time. I'll only end with this particular thing. Of their mismanagement is one point. But the worst point was profiting in mismanagement, and I'll tell you how. When the things started collapsing, you know in the market there's a thing called short selling. That you buy at this, today the price is this, I will buy the share from you at this. That at times when markets are collapsing is not allowed, because that then everybody then starts speculating that way and it accelerates the downward movement. Everybody said other countries banned short selling. We did not ban it. In fact, in India, an even more perverse institution was allowed to continue, which was called naked short selling. I don't even have the share to sell, but I was selling it short. हमने पूछा भी कि भाई क्यों ये अलाउ कर रहा है चिदंबरम, मनमोहन सिंह क्या कर रहा है? कुछ नहीं. किसे पड़ी है कि जा सुनावे प्यारे पी को हमारी बतियां. अमीर खुसरो की लाइन है, कोई सुनता ही नहीं. अच्छा, उसके बाद आपको याद है कि भाई प्रोमिसर, ये जो क्या रहे, पार्टिसिपेटरी नोट्स. Participatory notes was frowned upon, but they were allowed at one time when we were extremely short of foreign exchange. तो कभी किसी तरह नहीं, तो होता है कि आप बैंक में आप डिपॉजिट करते हो तो कहते हैं जी बैंक को इंस्ट्रक्शन है नो योर कस्टमर, कौन आदमी आपके पास पैसा ला रहा है, टेररिस्ट तो नहीं है. बैंक में छोटे डिपॉजिटर के बारे में भी पता करना, मगर पार्टिसिपेटरी नोट में ये था कि फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस कैन कंटिन्यू टू ब्रिंग इन मनी विदाउट डिस्क्लोजिंग हुज मनी इट इज. सो बाय द लास्ट टू थ्री इयर्स दिस बिकेम अ वेरी बिग प्रॉब्लम एंड ग्रेट एजिटेशन वाज माउंटेड ऑन दिस मैटर. इन फैक्ट द नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर मिस्टर नारायणन, इन्हीं के एडवाइजर, उन्होंने पब्लिक में कहा कि टेररिस्ट मनी इज कमिंग इन टू इंडिया, और पार्टिसिपेटरी नोट्स को बंद कर दिया गया. मगर अक्टूबर नवंबर में जब सारा पैसा बाहर ले जाया जा रहा था, कोई पैसा अंदर नहीं आ रहा था, चिदंबरम साहब ने पार्टिसिपेटरी नोट्स फिर से अलाउ कर दिए. व्हाई? टू अलाउ एनोनिमस पीपल टू टेक आउट मनी एनोनिमसली. वाज दैट द रीजन? आज तक कोई नहीं बतला सका. सो दे वर नॉट जस्ट इनकॉम्पिटेंट इन मिसमैनेजिंग द इकोनॉमी, दे विलफुली फेड ए बबल फ्रॉम विच वी आर नाउ सफरिंग. And they willfully then did things which cannot be understood rationally and can only be understood as if it was done with a collateral motive. So competence also is completely in question in this way. I can go through the other programs, but I won't take your time. So that is why I feel, for all these reasons, they are incompetent, they have no morals, they prostitute institutions, they do not respect any norms, they are shameless, they are not imbued with, they will not stake anything for the national interest. In fact, on dictates of or enticements of people abroad, or think tanks abroad, or governments abroad, they came to the verge of bartering with our territory. Therefore, I feel in my heart, as I felt in when Mrs. Gandhi imposed the emergency, or aap kehte ki World Bank ko, I left it at that time just to come back to write JP statements. I feel we are at the same type of crisis, not an emergency ki bhi lakhon logon ko andar kiya jayega, but that frog's emergency of having been accustomed to worse and worse things. Therefore, if this type of regime comes back to power for another 5 years, please take my word and hold this meeting again 5 years later. The country would have been brought to a situation from which it will be almost impossible to recover it. On the other side, you have a person like Advani, competence,
imbued with nationalism, strong person, you cannot make him depart from a norm, a complete respecter of institutions. कभी ये सियाचिन वाली ख्वाब में भी ऐसी चीज उनके से नहीं हो सकती, किसी एम्बेसडर की जरूरत नहीं हो सकती कि भी वो एक स्टेट ऑफ इंडिया को क्लेम कर कंट्री में रह जाए. कभी भी नेशनल इंटरेस्ट से बार्टर नहीं किया जा सकता, जैसे कि न्यूक्लियर डील में किया गया. यू विल नेवर सी ही, दोज आर हिज इंस्टिंक्ट्स एंड आई कैन से दैट बाय हैविंग वर्कड अंडर हिम. सो दैट इज व्हाई आई फील, please exercise great discretion, study the issues in minute detail. You can study them better than anybody in our country, and yourselves go to vote and get all the persons you know, please vote to save the country from 5 years of more of this kind. That's the change we need. Thank you very much. थैंक यू सर फॉर दैट इनलाइटनिंग स्पीच. इससे पहले कि हाउस को मैं क्वेश्चन आंसर के लिए ओपन करूं, एक रिक्वेस्ट है कि आपके आपको एक फीडबैक फॉर्म दिया गया है, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ 2 मिनट का टाइम निकाल. लोग थे, एजुकेटेड क्लास और आम जनता सब एक्सपेक्ट कर रही थी कि जो यहाँ की फर्स्ट फीमेल IPS ऑफिसर हैं इस देश की, और जिन्होंने अपने इंटीग्रिटी का जो एक रिकॉर्ड कायम किया है, किरण बेदी को वो पोस्ट दिया जाएगा. लेकिन उस पोस्ट के साथ ही मजाक हुआ है. खैर दोस्तों, अब ये आपने बिल्कुल ठीक बात कही, ये हर एक पोस्ट के साथ बिल्कुल वही पैटर्न. देखिए, ये पॉलिटिक्स रही है कांग्रेस पार्टी की अनफॉर्चुनेटली मिसेस गांधी के टाइम से, और यही उनका नेमेसिस था. दिस इज द पॉलिटिक्स ऑफ वीक मैन एंड हेंचमैन, कि भाई किसको पोस्ट में लगाना है. एक वीक आदमी को एक मैन जो कि आपका इंस्ट्रूमेंट बनेगा, उसका नेमेसिस ये होता है कि एक तो कंट्री सफर करती है, जैसे कि आपने किरण बेदी का एग्जांपल दिया, जब उसकी सर्विसेज नहीं ली जाती तो देर इज एन इनएफिशिएंट एंड डिसऑनेस्ट पुलिस फोर्स. मगर दूसरी चीज ये है कि इवन दैट रूलर हु इन द एंड नोबडी इज स्ट्रांग इनफ टू हर्ट दैट रूलर, बट नोबडी इज स्ट्रांग इनफ टू हेल्प दैट रूलर आइदर. This is the dilemma of the Congress party. और आप देखेंगे हर एक पोस्ट में, मैं प्रेसिडेंट वगैरह का नाम नहीं लेना चाहता, अब अगर आप देख लीजिए वहां से लेकर दिल्ली पुलिस कमिश्नर तक, उससे भी आगे. थैंक यू सर. तो सवाल छोटा होना चाहिए, सवाल की तरह होना चाहिए, उसमें जवाब नहीं होना चाहिए अपने आप में. तो अपना हाथ उठाएंगे. मैं रिपीट कर दूंगा सर, मेरा क्वेश्चन टेररिज्म पे है, दो पार्ट में रहेगा. पहला क्वेश्चन है सर कि 26/11 के बाद जो इंडिया ने मेजर अपनाया वो डिप्लोमेटिक मेजर्स था, रेदर देन गोइंग फॉर सर्जिकल स्ट्राइक्स, वॉज इट एडोक्वेट, ए. और दूसरा क्वेश्चन है सर कि इंडिया ने यूनाइटेड नेशन में ड्राफ्ट लेजिस्लेशन प्रपोज किया है टेररिज्म पे, बट डोमेस्टिक एरिना में पिछले 3 डेकेड से हम टेररिज्म के विक्टिम है, लेकिन हमारा कोई पॉलिसी नहीं है, कोई लेजिस्लेशन नहीं है. इस पर आपका कमेंट जानना चाहिए सर. ये जो सर्जिकल स्ट्राइक वगैरह का, सर ये एक बड़ा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, उस पर हमें गौर फरमाना चाहिए कि इन हर एक ऐसे वाक्य के बाद वही चीज़ पता लगती है कि भाई वी आर हेल्पलेस एंड विदाउट ऑप्शंस. क्योंकि सर्जिकल स्ट्राइक कहना आसान है, मगर टेररिज्म जहाँ सिखाया जाता है वो कोई ऐसा बिल्डिंग तो होती नहीं कि ये यूनिवर्सिटी है, कैंपस है, उसको जाकर बॉम्ब कर दो. 4 लोग मिलते हैं, एक कैफेटेरिया में मिल जाएं, एक बाग में मिल जाएं, और वो डिस्पर्स कर जाते हैं. तो शो के लिए सर्जिकल स्ट्राइक, ठीक है, इट इज़ नॉट व्हाट आई थिंक इज राइट. सिमिलरली the time when large armies could be moved across international borders is also gone. Unless the distance between the two countries is as much as between America and Grenada, America and Saddam Hussein, America and Afghanistan, ki aap door se upar se kuch phenk do, you can't do that. So what is it?